आजकल की जो हमारी आवाम है ना यार, बड़ी घटिया किस्म की है। छींक आती है, हाँ ऐसे करते हैं बंदा यार, छूँ ऐसे कर लेता है। अभी मैं आपको बताता हूँ कि जो छींक ऐसे मारता है ना उसका क्या हाल होता है। आजकल जो अफ्रीका के काले हैं वो बड़े मशहूर हैं, वो उठा के ले जाते हैं। तो मैं तो भाई ये चाहता हूँ यार वो मुझे ना उठाएं, मैं तो उनसे बचना चाहता हूँ। वो उठाते हैं, साथ में ऐसे ऐसे डांस भी करते हैं, तो मैं नहीं चाहता वो डांस करे। अभी मैं आपको मिसाल देता हूँ कि अगर आप छींक मारेंगे तो वो आपके साथ क्या कर सकते हैं। चलिए, वाओ सो ब्यूटीफुल फ्लावर, 1 2 3 4 5 6 7 8, दफा करो इसको। ओए ओए लाओ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇੜਬਾਨੀ ਉਹ ਕਾਲੇ ਉਹ ਹਬਸ਼ੀਓ ਲਾ ਲਓ ਮੈਨੂੰ। ਓਏ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਮਾਰਦਾ ਨੇ ਛੋ ਲਾ ਲਓ। ਉਹ ਕਾਲੇ ਉਹ ਹਬਸ਼ੀਓ ਲਾ ਲਓ ਮੈਨੂੰ।